कौन? नमस्कार नमस्कार कृष्ण। एक सेकेंड। नमस्कार। धन्य है तुम तय जो माता है तुम आइए। दिन है तुम खाओ तुम गुड लो चलाओ लो कोई गीची बजाओ ना आएगा। हाँ तभी अपने रखे बनाए ठहराओ जो बहुत बढ़िया काम सुन गए महाराज। मंत्री जी जी महाराज ये क्या बकवास लगाई गई? सच्चाई रहो मैं सच्ची रहो ये सच्ची और तुमने कब तक नाराज याद रख मेरी नाराज मेरा ये कौन जी महाराज बोल रावण एको अहम कोई तुझको नास्ती एको हम कोई तुझको नास्ती न भूतो न भविष्यति अहम ब्रह्मास्मि। महाराज कोई पर्ची दी के दयालु तो कौन पर्ची और दे मैं ही ब्रह्मा मैं ही ब्रह्मा मैं ही विष्णु मैं ही शंकर कहलाया हूं। समूचे ब्रह्मांडे केवल मैं ही मैं समाया। मंत्री जी जाओ और जाम का प्रबंध करो। या मास्टर फुल आज का भान फुल ये भान क्या है वो कमीनियो बोलो आए बोलो मेरी तने जूने मांगे था अति सुंदर शाबाश मेरे शेर। ये 12 बच्चे हैं जुलाई में 12 वाला के माल अभी सुन बता 5 बजे में खा लोगे हर को छोड़ वाली में करे ये लो इतना आला ये अगर कोस में जोड़े तो करेंगे
एक कोई सिला रात का सुबह का ना सुन कर ना मैं सुबह नहीं तो सुन वो तो है हाथ धरती से कमर तक रचना समरस मुझ में है क्या करते हैं सूर्य चंद्र उदय अस्त मुझ में है ताली बोलो सुबह में बोलो बोलो जब मैं चलो धरती धसी आकाश भी कांपे तभी डरते हैं सब दुनिया वाले डरते हैं सब दुनिया वाले मैं ऐसा प्रचंड दिखलाता हूँ मैं हो रावण लंकापति मैं हो रावण लंकापति सोने की है लंका मेरी मैं हो रावण लंकापति मंत्री जी जाओ और हमारे मनोरंजन के
और आप तो क्या आप तो बहुत रेयर गोल बाबा ना मंत्री जी निर्तकी को मुंह इनाम दिया जाए। इनाम तो दोनों जब मंडी का पैसा खाता माल प्रधान जी कब तैयार बन गया कि शिशु लोग से दिवाली भाई महाराज तो मेरा सिनेमा क्या तुम्हारो मुझसे तेज बलशाली बहादुर प्रतापी शेर और शेर जिसकी भुजाओं के बल से सारा संसार कांप जाता है। मैं वह बहादुर हूँ जिसने सब छोटे बड़े को मुझे डाला। लंका पर शहंशाही कहाँ है छोटे बड़े राजा है। महाराज जानो अमर के पाई तो यार बताता हूँ कि विपक्ष में कौन ना नो कौन नहीं कोई तो विपक्ष में स्वाद कोई ये कौन बोल ना तू कोई नंगा अच्छा डॉल में आता हूँ टाइम से बाबा बाहर उधारी दी डिपार्टमेंट ये दाई चाउमिन दे हाँ बल्कि चाउमिन पर ढवना आयो दो करके ऐसा नहीं है आइए बहनों डरना नहीं चाहिए मेरा माया मरना चाहिए ये किसी पढ़ाई से पकड़ाई गलत बात महाराज गजब होगी गजब है बताओ अरे क्या हो गया? महाराज कोकला तुम मास सिद्धूस मत होता खरो दूसरा खत्म यार मैं चप्पट भाग भी जाए इजा भाई भाग हफ्ते दे जाओ भाग अरे ओ बेवकूफ क्या लगता है घर दूसरे मारे गए? ये सरासर बकवास सत्यानाश। क्या कभी ऐसा हो सकता है? भैया मेरी तो नाक कट गई भैया, मैं मर गई भैया, मेरी नाक कट गई भैया, ओ भैया मेरी तो नाक कट गई भैया, भैया मैं मर गई भैया। पापा की परी तो वाली ना करो मेरी तो नाक कट गई भैया, भैया ये आते मंत्री लोग मेरी मजाक कर रहे हैं भैया। भैया
उड़ो बंद कर ये ना बोल कर कोई बानी मर गई भैया चलो गए मेरी तो नाक कट गई भैया बोल हो मर गई भैया हाय हाय सुरवटा, ये तुझे क्या हो गया? तू तो पूरी लहू से लथपथ हुई है। हाँ लूट गई भैया, मैं मर गई भैया, मेरी नाक लग गई भैया। अरे बात क्या है? कुछ मुंह से तो बता। क्या बोलूं भैया, ना रहे सर पर बाल, ना रही मुंह पर नाक, मेरी तो नाक कट गई भैया। कछिन ना कटे बटे अब बारी बखी दीपक, अरे ये तेरी दुर्गति किसने की है? उनको मृत्यु का भय नहीं था? नाक कटाया बहिना, किससे नाक कटाया? बहन सुरमखा, ये तूने क्या कर दिया? तेरी ये दुर्गति किसने की? किससे नाक कटाया? कौन है जिसने घर पर बैठे? कौन है जिसने घर पर बैठे? मृत्यु बुलाया बहना, किससे नाक कटाया? बहना किससे नाक कटाया? भैया मर गई, मेरी तो नाक कट गई भैया। भाई दो लड़के राम लखन, क्या कहा? दो लड़के राम लखन? दो लड़के राम लखन, इस दंडक वन में आए हैं, इस दंडक वन में आए हैं। हम राह के सियानारी सुकुमार के साथ में आए हैं। हम
मर गई भैया। नारी की नाग उड़ाने में, नारी की नाग उड़ाने में होती है नाग नदी ऊंची, होती है नाग नहीं ऊंची। इसकी पर हाथ उठाने से होती है ठाकुर नहीं ऊंची। तेरे आंखों के सामने ही ये बहिन सुनो था, तेरे आंखों के आगे ही दोनों की नाक रगड़ दूंगा, दोनों की नाक रगड़ दूंगा। यम उड़ता मार्ग दिखा करके दोनों की नाक रगड़ दूंगा। सेना लेकर जब जाए वहाँ, वो सेना लेकर जाए वहाँ, अतियम और संग्रामिया, अतियम और संग्रामिया। मैं देखिया ये खड़ी खड़ी बहिन सुर्पणखा, तुम जागर मरो में आराम करो। मंत्री जी जाओ और बहिन सुर्पणखा को महलों में लेकर जाओ। जो आज्ञा हो महाराज। वाह सीधे